आज हम आपको सिखाएंगे डिस्क्रीट IGBT के स्थान पर मॉड्यूल IGBT कैसे लगाते हैं। ये 400 एम्पेयर की आर्क वेल्डिंग मशीन है। हम इसको निकालेंगे। ये डिस्क्रीट IGBT है। इसके स्थान पर हम आपको मॉड्यूल IGBT लगाना सिखाएंगे। ये मॉड्यूल IGBT है। ये हम इस मशीन में आपको चालू करके दिखाएंगे। इसमें हमने इसकी चूड़ी पहले ही काट कर रखी हुई है। ये होल कर दी है हमने पहले ही इसमें, और अब हम इसमें ये लगाएंगे। अब हम ये कनेक्टर करेंगे। ये कनेक्टर